अस्सलाम एवरीवन, सुबह बखैर। अब मेरे बच्चे स्कूल जा रहे हैं, इनको नाश्ता करवा कर स्कूल भेजा। ये कलर में इसलिए जाते हैं कि अभी इन्हें जल्दी छुट्टी हो जाती है। इनके जाने के बाद मैंने सारे घर के काम करने के बाद ये मैंने आलू और चिकन की टिक्कियाँ बनानी स्टार्ट की, ताकि इनके आने से पहले मैं सारे काम से फारिग हो जाऊँ, क्योंकि इनको आते साथ तो भूख लगी होती है। क्योंकि छुट्टी का टाइम हो गया तो अब उन्हें मैं स्कूल लेने जा रही हूँ। अपना छोटा पीछे अपनी दोस्त के घर में छोड़ा है। अब इनको मैंने स्कूल से पिक किया और ये मेरे से आगे आगे भाग रहे हैं। बैग इन्होंने मैंने उठाए हुए और इतनी गर्मी है, सूरज पूरे जोरों पर है। खैर